क्या आप जानते हैं आजकल के किसान अपने खेतों में मिट्टी के ऊपर इस तरह की प्लास्टिक की पन्नी क्यों बिछाते हैं? ये पन्नी किसानों के लाखों रुपए बचाती है, लेकिन मिट्टी के ऊपर पन्नी बिछाने के बाद इसमें पौधे कैसे उगते हैं चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस तकनीक को प्लास्टिक मेल्चिंग कहा जाता है। इस पन्नी को बिछाने के बाद इसमें सिर्फ उतना ही छेद करते हैं जिसमें एक पौधा आ सके। इसकी वजह से खेतों में खरपतवार और बेकार घास नहीं उगती है, जिससे फसल और भी अच्छी होती है। साथ ही इस प्लास्टिक की पन्नी को बिछाने के बाद मिट्टी में मौजूद पानी भाप बनकर नहीं उड़ता है और मिट्टी में नमी बनी रहती है, जिससे सिंचाई के लिए कम पानी की जरूरत पड़ती है। चाइना में तो इस पन्नी को पौधों के ऊपर से भी लगाया जाता है, क्योंकि यहाँ ठंड के मौसम में फसलों के ऊपर बर्फ जम जाने से वो खराब हो जाते हैं। लेकिन इस पन्नी के लगाने के बाद ये बर्फ में भी खेती करके लाखों रुपए कमाते हैं।